हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू ब्लूप्रिंट डिजिटल। आज की इस वीडियो में हम हृदय ध्वनियाँ यानी कि हार्ट साउंड तथा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम यानी कि ईसीजी के बारे में पढ़ेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होती रहे। अब हम आज के टॉपिक पर आते हैं। कार्डियक साइकिल के दौरान दो मुख्य प्रोमिनेंट साउंड सुनाई देती हैं, उत्पन्न होती हैं, जिन्हें हम हार्ट साउंड कहते हैं। तो हार्ट साउंड वे साउंड्स होती हैं जो कार्डियक साइकिल के दौरान सुनाई देती हैं, बनती हैं, प्रोड्यूस होती हैं। और ये दो मुख्य साउंड होती हैं, फर्स्ट और सेकंड। फर्स्ट जो होती है वो लब कहलाती है और सेकंड जो होती है वो डब कहलाती है। जो फर्स्ट साउंड है, अब ये साउंड बनती कब है? ये है फर्स्ट साउंड और सेकंड साउंड। ये होती है लब और ये होती है डब। ये जो साउंड है इन्हें हम लब और डब कहते हैं। जो पहली साउंड है वो कॉन्ट्रैक्शन साउंड है, यानी कि प्रकुंचन साउंड है। तो ये कॉन्ट्रैक्शन साउंड है। यानी कि सिस्टोलिक साउंड है। और ये जो साउंड होती है वो क्या प्रदर्शित करती है? वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के प्रारंभ को। तो किसको करती है? वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के आरंभ को या प्रारंभ को प्रदर्शित करती है। और ये बनती क्यों है, ये सुनाई क्यों देती है? क्लोजिंग ऑफ मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वाल्व, यानी कि मिट्रल एंड ट्राइकस्पिड वाल्व्स के बंद होने से। और इसी के साथ साथ जो सेमिनुलर वाल्व्स होते हैं वो खुलते हैं। और ये जो साउंड होती है वीक होती है, हल्की होती है, और वो LUBB लब के रूप में होती है। सेकंड साउंड डायस्टोलिक साउंड होती है, यानी कि अनुशीतलन डायस्टोलिक साउंड होती है, अर्थात ये रिलैक्सेशन को प्रदर्शित करती है, डायस्टॉल को प्रदर्शित करती है। और ये डोनेट करती है वेंट्रिकुलर डायस्टॉल के बिगिनिंग को, यानी कि यहाँ पर होती है वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के आरंभ को, ये वेंट्रिकल के डायस्टॉल को के प्रारंभ को प्रदर्शित करती है। और ये आती क्यों है? ये क्लोजिंग ऑफ सेमिनुलर वाल्व ऑफ टू आर्क्स, यानी कि AV वाल्व्स और जो मिट्रल ट्राइकस्पिड वाल्व जो होंगे वो ओपन होंगे, और इसमें जो सेमिनुलर वाल्व होंगे दो आर्क के वो क्लोज होंगे। तो यानी कि सेमिनुलर वाल्व्स के बंद होने से, सेमिनुलर वाल्व के बंद होने से ये साउंड प्रोड्यूस होती है और ये डब के रूप में होती है। ये साउंड जो होती है श्रिल होती है पहले साउंड से, और ये कम समय लेती है। लब और डब जो साउंड होती है वो हृदय की, हम उसको एक इंस्ट्रूमेंट की सहायता से सुन सकते हैं। इसको बोलते हैं स्टेथोस्कोप। इसको बोलते हैं हम स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप बोलते हैं, जिसको लेनिक ने डिस्कवर्ड किया था। स्टडी जो होती है हार्ट साउंड की, वो मार्किंग ऑन ए ग्राफ, उसको हम एक ग्राफ के रूप में मार्क करके जब स्टडी करते हैं उसको बोलते हैं हम फोनोकार्डियोग्राफी। फोनोकार्डियोग्राफी, कार्डियो मतलब हार्ट के लिए, ग्राफ के रूप में फोनोकार्डियोग्राफी बोलते हैं। फोनो मतलब साउंड के लिए लगाते हैं। फोनोकार्डियोग्राम एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो यूज किया जाता है हार्ट साउंड्स को रिकॉर्ड करने के लिए। इसके अलावा दो साउंड्स और सुनाई देती है, S3 और S4।
S3 साउंड जो होती है वो प्रोड्यूस होती है रैपिड इनफ्लो ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल। जब वेंट्रिकुलर डायस्टोल में रैपिड इनफ्लो होता है ब्लड का तब सुनाई देती है। और S4 साउंड जो होता है ऑरिकुलर सिस्टोल के दौरान सुनाई देती है। इसके बाद हमें पढ़ना इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम यानी कि ECG। हृदय की एक्टिविटी के दौरान जब हृदय में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन चल रहा होता है, उसके लिए जो सूचनाएं होती है, जो इम्पल्स होते हैं, वो कार्डियक मसल, जो हृदय की जो पेशियां हैं, मसल्स हैं, उसकी जो मेम्ब्रेन है सार्कोलेमा, उस पर उनका संचरण होता है, ट्रांसमिशन होता है हार्ट बीट के दौरान। और वो जो संचरण होता है वो इलेक्ट्रोकेमिकल वेव्स के रूप में होता है, यानी कि वैद्युत रसायन वेव्स के रूप में होता है। जब हम उसको एक ग्राफ के रूप में रिकॉर्ड करते हैं वोल्टेज डिफरेंस को, वोल्टेज के अंतर को, या इलेक्ट्रिक चार्ज में जो अंतर होता है कार्डियक साइकिल के दौरान, जो सार्कोलेमा से इम्पल्स के संचरण के दौरान जो वोल्टेज में अंतर होता है, वोल्टेज के डिफरेंस होता है, इलेक्ट्रिक चार्ज में जो अंतर होता है, उसको हम जब रिकॉर्ड करते हैं ग्राफ के रूप में तब हम इसे बोलते हैं ECG। यानी कि ECG क्या है कि जो इलेक्ट्रोकेमिकल वेव्स के रूप में हार्ट बीट के दौरान हृदय की पेशियों की जो सार्कोलेमा होती है, मेम्ब्रेन होती है, उस पर जब इम्पल्स का संचरण होता है, कंडक्शन होता है, तो हम उसको वोल्टेज डिफरेंस या इलेक्ट्रिक चार्ज के डिफरेंस के रूप में जब रिकॉर्ड करते हैं ग्राफ के रूप में तब हम उसे बोलते हैं ECG। और जो हार्ट मसल्स हैं उनके जो इम्पल्स में कंडक्शन होता है उसको हम इसमें रिकॉर्ड करते हैं पोटेंशियल डिफरेंस को, और एक इंस्ट्रूमेंट की सहायता से इसको रिकॉर्ड करते हैं जो कहलाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। और जो ग्राफ बनता है उसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। एक नॉर्मल जो ECG होता है उसमें नॉर्मली एक P वेव होती है, एक QRS वेव या QRS कॉम्प्लेक्स बोलते हैं इसको, और एक T वेव होती है। अब जो P वेव होती है वो स्मॉल ऊपर की ओर अपवर्ड वेव होती है जो इंडिकेट करती है डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया। यानी कि ये किसको रिप्रेजेंट करती है? डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रियम या एट्रिया। डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया का मतलब क्या है? यहां पर डीपोलराइजेशन से मतलब क्या है कि जो P वेव्स है जब वो डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया कर रही है यानी कि एट्रियल मायोकार्डियम में, तो वो एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शन को यानी कि सिस्टोल को रिप्रेजेंट कर रही है, यानी कि ये सिस्टोल को रिप्रेजेंट करती है, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करती है। जो QRS है, जो QRS कॉम्प्लेक्स होता है वो इंडिकेट करता है, ये पूरा इतना हिस्सा जो है ये वाला, ये रिप्रेजेंट करता है डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स। दोनों वेंट्रिकल्स की बात चल रही है। डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स को रिप्रेजेंट करता है, इसका मतलब ये सिस्टोल ऑफ वेंट्रिकल्स को रिप्रेजेंट करता है। और जो टी वेव होती है एक डोम शेप्ड गुंबद के आकार की एक वेव होती है जो इंडिकेट करती है वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन। ये क्या करती है? वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन, यानी कि रीपोलराइजेशन, डीपोलराइजेशन का मतलब कॉन्ट्रैक्शन था, सिस्टोल था, तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये रिलैक्सेशन है, डायस्टोल है। रिलैक्सेशन यानी कि डायस्टोल। तो हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि जो पी वेव है वो वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्शन या सिस्टोल को प्रदर्शित करती है। क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स वेंट्रिकल के ये ऑरिकल के कॉन्ट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करती है। ये क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स जो होता है वो वेंट्रिकल के सिस्टोल को, कॉन्ट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करती है, जबकि टी वेव जो होती है वो डायस्टोल यानी कि रिलैक्सेशन ऑफ वेंट्रिकल को रिप्रेजेंट करती है। अब एक वेव जो रीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया यानी कि ऑरिकल्स के रिलैक्सेशन को जो प्रदर्शित करती है वो इसमें दिखाई नहीं देती है। क्यों? क्योंकि वो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स के दौरान होती है।
क्योंकि जब हमने हार्ट बीट पढ़ी तो हार्ट बीट में क्या होता है कि जो ऑरिकल होता है वो 0.1 सेकंड के लिए कॉन्ट्रैक्ट होता है, 0.7 सेकंड के लिए रिलैक्स होता है। कौन है ये? ऑरिकल। लेकिन जो वेंट्रिकल होता है वो 0.3 सेकंड के लिए कॉन्ट्रैक्ट होता है और 0.5 सेकंड के लिए रिलैक्स होता है। तो जो QRS वेव रिप्रेजेंट करती है जब सिस्टोल को, और उसके बाद जो रिलैक्सेशन होता है, तो अब P वेव यहां पर इसको इतनी वेव क्या रिप्रेजेंट कर रही है? ये 0.1 सेकंड में इसका जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। अब ये 0.7 सेकंड जो रिलैक्सेशन होता है वो कहां होगा? यहां होगा। तो इसीलिए इसमें दिखाया नहीं जाता, क्योंकि वेंट्रिकल मेन चैम्बर होता है जो पूरी बॉडी में ब्लड को सप्लाई करते हैं, इसलिए इसके बीच में वेव आती है जो वेंट्रिकल ऑरिकल के रिलैक्सेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन वो उसमें दिखाई नहीं देती है। तो पी वेव एट्रिया के, ऑरिकल्स के, अलिंद के कॉन्ट्रैक्शन को, सिस्टोल को प्रदर्शित करते हैं। QRS कॉम्प्लेक्स जो होता है वो वेंट्रिकल के डिपोलराइजेशन यानी कि वेंट्रिकल के सिस्टोल को, कॉन्ट्रैक्शन को प्रदर्शित करते हैं, और T वेव जो होती है वो वेंट्रिकल रिपोलराइजेशन को प्रदर्शित करती है, अर्थात वेंट्रिकल के रिलैक्सेशन को और डायस्टोल को प्रदर्शित करती है। और जो ऑरिकल का जो डायस्टोल होता है, रिलैक्सेशन होता है, वो इस QRS कॉम्प्लेक्स के बीच में होगा, इसलिए वो प्रदर्शित नहीं किया सकता। अब जो ECG का महत्व क्या है, ECG की जो सिग्निफिकेंस है वो क्या है कि ECG अनेक हृदय की कंडीशंस को प्रदर्शित करता है या बताता है या उसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है कि हृदय बढ़ तो नहीं गया, हृदय के बढ़ने पर एनलार्जमेंट ऑफ हार्ट, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन यानी कि हार्ट अटैक, इलेक्ट्रोलाइट और हार्मोन के इम्बैलेंस को बताता है, और कंडक्टिंग पाथवे में कोई अनियमितता है तो वो बताता है। जो बड़ी P वेव होती है, अगर P वेव बड़ी हो जाती है तो वो एट्रियम के बढ़ने को प्रदर्शित करती है कि एट्रियम बढ़ा हुआ है। बड़ी Q वेव जो होती है, अगर बढ़ी हुई Q वेव है तो वो मायोकार्डियल इन्फार्क्शन को प्रदर्शित करती है। बड़ी R वेव, अगर R वेव बढ़ी हुई है तो वो वेंट्रिकल के बढ़ने को प्रदर्शित करती है। सामान्य से अधिक फ्लैट अगर ये T वेव होती है तो वो कोरोनरी हार्ट डिजीज को प्रदर्शित करती है, जिसके कारण O2 की कम उपलब्धता होती है। तो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जो होता है वो कार्डियक मसल्स से जो इंफॉर्मेशन पास होती है, इम्पल्स पास होती है सार्कोलेमा से, वो इलेक्ट्रोकेमिकल वेव्स के रूप में होती है। और जब उन वेव्स को या वोल्टेज डिफरेंस को या इलेक्ट्रिक चेंज में जो इलेक्ट्रिक चार्ज में जो डिफरेंस है उसको हम एक ग्राफ के रूप में रिप्रेजेंट करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ECG, और जिस इंस्ट्रूमेंट से करते हैं हम उसे बोलते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। इसमें एक नॉर्मल ECG में P वेव, QRS कॉम्प्लेक्स और T वेव होती है। P वेव डिपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया यानी कि सिस्टोल और कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रिया को प्रदर्शित करता है। QRS कॉम्प्लेक्स डिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल यानी कि सिस्टोल और कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल को प्रदर्शित करता है। T वेव वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन यानी कि रिलैक्सेशन और डायस्टोल ऑफ वेंट्रिकल को प्रदर्शित करता है। और हार्ट से संबंधित जितनी भी समस्याएं होती हैं उसके बारे में ECG से हम प्राप्त कर सकते हैं। डॉक्टर एक किसी भी जो हार्ट से संबंधित समस्या होती है उसको ECG से देखकर आसानी से ज्ञात कर लेता है। बड़ी P वेव एट्रियम के बढ़ने को प्रदर्शित करती है। बड़ी Q वेव मायोकार्डियल इन्फार्क्शन को यानी कि हार्ट अटैक को प्रदर्शित करती है। बड़ी R वेव वेंट्रिकल्स के बढ़ने को प्रदर्शित करती है। फ्लैट T वेव जो होती है वो कोरोनरी हार्ट डिजीज के कारण O2 की अनुपलब्धता या अनअवेलेबिलिटी को प्रदर्शित करती है। बच्चों, आज की इस वीडियो में बस हम इतना ही पढ़ेंगे। हमारी इस वीडियो को आप लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यदि आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इस अध्याय को और अच्छे से पढ़ने और समझने के लिए आप चित्रा प्रकाशन की बुक एक्टिव जीव विज्ञान की सहायता भी ले सकते हैं।